प्रदूषण के जो कण हैं छोटे छोटे, वो आँख, नाक, कान, मुंह के जरिए हमारे शरीर में पहुंचते हैं और ऐसे में कई लोगों को सूखी खांसी की भी दिक्कत हो जाती है और कई कई दिन तक ये जो खांसी की परेशानी है ये जाती नहीं है। एक बार अगर खांसना शुरू कर दिया तो काफ़ी देर तक खांसते भी रहते हैं। तो ज़रा ज़िद्दी खांसी से पीछा छुड़ाने के लिए भी कुछ आयुर्वेदिक उपाय बताइए। योगाभ्यास तो आप निरंतर करा ही रहे हैं। सीतोपलादि सूखी खांसी के लिए सर्वश्रेष्ठ है। थोड़ा कफ भी आता हो उसके साथ, तो सीतोपलादि में स्वासारी पाउडर या त्रिकुटा पाउडर, त्रिकुटा चूर्ण है, वो उसको मिला लिया करें। नहीं तो स्वासारी प्रवाही, स्वासारी अवले है, उसके लिए बहुत अच्छा है। कंठामृत, ये तो बहुत ही ज़बरदस्त है। ये हमने कंठामृत रखा हुआ इसी के लिए। इसको कभी भी ऐसे अचानक थोड़ा खांसी सी आ गई, इरिटेशन हुआ गले में, लवंगादि, खजरादि बेटे तो हमारे यहाँ प्रयोग करते ही थे। और मुलेठी, काली मिर्च, मिश्री, लौंग थोड़ा सेक करके, हल्दी, अदरक का छोटा सा टुकड़ा मुंह में डाला, उससे भी एकदम से खांसी रुक जाती है। और जिनको खांसी हो ना, उनको अनार, पपीता, उबला हुआ सेव, उबला हुआ अमरूद, हाँ अमरूद ठंडा होता है, और उसको स्टीम करके ले लो ना, अमरूद को और सेव को, तो ये खांसी की औषधि बन जाता है। थोड़ा अनार, पपीता, सेव, अमरूद उबला हुआ, अनार, उसमें थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़ा सेंधा नमक डाल करके, और चना खिला देते हैं। ये चना ये रखा हुआ है, ये बड़ा ज़बरदस्त है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन बड़ी महत्वपूर्ण है। हाँ, चिकनाई, खटाई, आइसक्रीम, फिर अलग अलग प्रकार के चॉकलेट्स, ये मिठाई ये स्वस्थ लोगों के लिए है, और वो भी थोड़ी मात्रा में खाया करें। अति सर्वत्र वर्जय। हाँ, तो देखो ये जो है खांसी के लिए मध्यम गति से भस्त्रिका, कपालभाति जरूरी है। जो उष्ट्रासन और चक्रासन करो बेटी, जो उष्ट्रासन करते हैं, पीछे फिर चक्रासन, आगे फिर भूनमनासन, फिर जो है डिम्बासन, ये जो कर लेते हैं उनके तो फेफड़े सुपर हेल्दी होते हैं। अच्छा स्वामी जी, लोगों को धीरे खबर भी नहीं है। बच्चों को ऐसे ही करवाना जैसे हमने अपने बच्चों को ट्रेंड किया हुआ है। हाँ? बहुत अच्छा योग कर रहे हैं बच्चे। ऐसे जो योग करेंगे उनके तो फेफड़े बहुत बड़ा तंत्र है साहब। 2400 किलोमीटर लंबा पूरा रेस्पिरेटरी ट्रैक है, और उसके साथ जुड़ा हुआ 1 लाख किलोमीटर लंबा सर्कुलेटरी ट्रैक है। एक के साथ दूसरा लिंक है पूरी बॉडी का। जी मेरे भाई हुसैन जी।